आइए जानते हैं 1857 की क्रांति से लगभग 80 साल पहले हुए वीर क्रांतिकारी तिलका मांझी के बारे में। 1857 की क्रांति से लगभग 80 साल पहले बिहार के जंगलों में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ जंग छिड़ चुकी थी। इस जंग की चिंगारी फूंकी थी एक आदिवासी नायक तिलका मांझी ने, जो असल मायनों में भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के पहले क्रांतिकारियों में से एक थे। तिलका मांझी ने हमेशा से ही अंग्रेजों द्वारा अपने जंगलों को लूटते और अपने लोगों पर अत्याचार होते देखा था। गरीब आदिवासियों की भूमि, खेती और जंगलों पर अंग्रेजी सरकार ने कब्जा कर रखा था। धीरे धीरे इसके विरुद्ध तिलका आवाज उठाने लगे। उन्होंने अन्याय और गुलामी के खिलाफ जंग छेड़ी। तिलका मांझी राष्ट्रीय भावना जगाने के लिए भागलपुर में स्थानीय लोगों की सभाओं को संबोधित करते थे। जाति और धर्म से उठकर उन्होंने लोगों को देश के लिए एकजुट होने के लिए प्रेरित किया। साल 1770 में जब अकाल पड़ा तो तिलका ने अंग्रेजी शासन का खजाना लूटकर आम गरीब लोगों में बांट दिया। उनके इन नेक कार्यों तथा विद्रोह की ज्वाला से और भी आदिवासी उनसे जुड़ गए और संथाल आंदोलन की शुरुआत हुई। उन्होंने अंग्रेजों और उनके चापलूस सामंतों पर लगातार हमले किए और हर बार तिलका मांझी की जीत हुई। साल 1784 में उन्होंने भागलपुर पर हमला किया और ताड़ के पेड़ पर चढ़कर घोड़े पर सवार अंग्रेज कलेक्टर को स्थानीय संसाधनों से बने अपने जहरीले तार का निशाना बनाया और मार गिराया। कलेक्टर की मौत से पूरी ब्रिटिश सरकार सख्ते में आ गई। उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था कि जंगलों में रहने वाला कोई आम आदिवासी ऐसा काम कर सकता है। अंग्रेजी सेना ने पूरा जोर लगा लिया, लेकिन वे तिलका को नहीं पकड़ पाए। ऐसे में उन्होंने अपने सबसे पुरानी नीति फूट डालो और राज करो का इस्तेमाल किया। उनकी यह नीति काम कर गई और एक गद्दार ने तिलका के ठिकाने के बारे में अंग्रेजों को सूचना दे दी। अंग्रेजों ने रात में तिलका के ठिकाने पर हमला कर दिया, लेकिन बहादुर तिलका बच निकले और अंग्रेजों के खिलाफ अपना युद्ध जारी रखा। ऐसे में अंग्रेजों ने पहाड़ों की घेराबंदी करके उन तक पहुंचने वाली सभी सहायता रोक दी। इसकी वजह से तिलका मांझी को खाने पीने के अभाव में पहाड़ों से निकलकर अंग्रेजों से लड़ना पड़ा और एक दिन वे पकड़े गए। 13 जनवरी 1785 को उन्हें एक बरगद के पेड़ से लटकाकर फांसी दे दी गई। तो ऐसे थे तिलका मांझी। जय हिंद।